ये LG का डबल डोर फ्रिज है। इसमें आपका एरर कोड आ रहे हैं 6 बार लाइट बिलिंग। 6 बार लाइट बिलिंग का मतलब है शायद कंप्रेसर ख़राब है। कंप्रेसर के उधर एक काला वाला रिले रहता है, वो भी ख़राब होने से होता है। और एक चीज़, कनेक्शन अगर कोई चुआ मुआ काट दिया होगा तब भी वो 6 बार लाइट बिलिंग का एरर कोड आएगा। ये कूलिंग इंटरप्राइज है, जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।